है रेल कार सुपर खैरान 102 डाउन, जो कि रावलपिंडी रेलवे स्टेशन से रवाना होने वाली है। इसका आखिरी स्टॉप है लाहौर। 7:03 हो चुके हैं। 7 बजे इसका डिपार्चर टाइम है। ये जनाब फाइनल वर्सिंग हो चुकी है और आप देख रहे हो ट्रेन रवाना हो रही है। बहुत ही शानदार। और आप देख रहे हो बारिश भी लग रही है, बारिश भी हो रही है और बारिश में ट्रेन का मंजर क्या दिलकश नज़ारा। बहुत ही बेहतरीन रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर 7:04 का टाइम है और ये ट्रेन करीब अपने टाइम पर रवाना हो चुकी है। 4570 GEU 20 4570 उसको लीड कर रहा है। बारिश का मौसम और ट्रेन की रवाना, बड़ा ही दिलकश और जी चल रहा है। ये देखे जनाब, जो लोग मुकर्रर वक्त पर नहीं पहुँचते, इतनी परेशानी फिर से रुक गई मोड़ना खलोई है। सर जी 3 बारी गड्डी रोक ली है।